प्यारे बहनों और भाइयों, मेरा नमस्कार स्वीकार हो। जड़ी बूटियों की श्रृंखला में आज हम आपको बताएंगे कि जो खांसी बिगड़ जाती है और कोई इन्फेक्शन नहीं होता है तब भी खांसी बनी रहती है, और जो अनेक दवाइयों से सही नहीं होती है, तो मैं उसके लिए एक फार्मूला पेश कर रहा हूँ। उसको ध्यान दे कर के सुनिए और आप कुछ नियमों का पालन करोगे, कुछ दिनचर्या में परिवर्तन करोगे, तो खांसी बिल्कुल नहीं हो सकती है। इस दवाई को लेने के बाद पहले ध्यान दे लो कि हमेशा खांसी कब होती है। खांसी यानी फेफड़े से संबंधित है ये, और ये खांसी सर्दी से होती है, यानी ठंडी वस्तुओं का सेवन करने से होती है। तो जैसे मान के चलिए आपने चाय पिया है और फिर आपने पानी पी लिया ठंडा, तो इससे निश्चित बात है कि खांसी हो जाएगी। या आपने बिल्कुल फ्रिज का पानी पिया है और चाय पी है, तो खांसी हो जाएगी अवश्य। और फेफड़े में कोई ना कोई बीमारी पनप सकती है इस तरह से, तो इस तरह आपको ध्यान देना होगा। या जैसे आप दूध खा रहे हैं और फिर दही खा रहे हैं, ये भी आपको ध्यान देना होगा। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको कुछ खाने पे ऐसा ध्यान देना होगा जो हमारे शरीर के माफिक पड़ता रहे और विपरीत ना जाए, ऐसा आपको ध्यान करना पड़ेगा। तो देखिए, पहले नंबर तो ये है कि अगर कोई भी दवाई लें तो आप पेट का पहले सफाई का ध्यान रखें। आपका दस्त साफ जाना चाहिए। इसके लिए आप या तो कोई जुलाब ले लें या कोई दस्तावर चूर्ण लेते रहें। और दवाई लेने के लिए जो मैं फार्मूला पेश कर रहा हूँ, उसमें काली मिर्च 1 तोला साबुत लेनी है, और पीपल 2 तोला, अनार 4 तोले। अनार के जो दाने होते हैं उसको 4 तोला लेना है, लेकिन वो दाने आप कुचल के सुखा लो, या फिर इसका आप अनार के फल की छाल भी ले सकते हो। तो वो 4 तोला होनी चाहिए। और गुड़ 8 तोला, जवाखार आधा तोला। इन सब को पीस करके चूर्ण मिला लें, एक चूर्ण बना लें। और चूर्ण बना के इनको शहद के साथ सुबह शाम खाना खाने से पहले चाटें, या खाना खाने के बाद भी ले सकते हो इसको, लेकिन आप ठंडे पानी का प्रयोग बिल्कुल ना करें। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ध्यान दे लो आप कि अनेक प्रकार की जो दवाइयों से खांसी सही नहीं हुई है, वो आपकी खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी। और इसको लगातार लीजिए। अगर पुरानी खांसी है तो आप 1 सप्ताह लो, और अगर आपको फ़ायदा दिख है कि भाई इस समय मेरे इस दवाई से फ़ायदा हो रहा है, तो फिर इसको आगे भी ले सकते हो। क्योंकि खांसी का लंबा पीरियड होता है, तो उसको 10-5 दिन और भी ले सकते हो ज़्यादा। तो इससे फिर आपको बहुत कभी फिर खांसी नहीं होगी भगत में। कुल मिला करके ये है, अगर आप इसको लगातार ले लेते हैं 20-21 दिन या 1 महीना, और 7 दिन लेकर के देख लो, बहुत विशेष फ़ायदा करेगी। आगे बढ़ा दीजिए और फिर 20-21 दिन लेकर के इसको बंद कर दीजिए। और आपको ये दिखता है
कि भाई खांसी में फ़ायदा है और मैं दुरुस्त हो गया हूँ तो दवाई को बंद कर दो। बस आप परहेज करते रहो ठंडी चीज़ों के। तो ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा, बस ये मैं दवाई का जो फॉर्मूला है आपके लिए पेश कर दिया है। इसी के साथ मेरा प्रणाम स्वीकार।